हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमारी लियो की फ़र्स्ट सर्विस है और ये है मेरा दोस्त अभिषेक। ये आज हम मेरे साथ आ रहा है। तो आज हम एक्साइटेड बहुत है कि उसके आज मोड्स अनलॉक होने वाले हैं। चलिए हम आपको मोड्स दिखाते हैं जो अनलॉक होने वाले हैं। हमारे कितनी किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है, सब कुछ कितना किलोमीटर क्या है, कितना लॉक्ड है हमारा, सब दिखा रहे हैं आपको जो मोड्स है। देखिए जैसे कि ये बटन से और ये डैशबोर्ड रहा, तो मैं आपको मोड चेंज करके दिखा। अभी ये तो मेरी देखिए गाड़ी है समथिंग 669, मतलब 670 किलोमीटर चल चुकी है। अब मैं आपको मोड्स दिखा रहा हूँ। ये देखिए राइड मोड्स पे अर्बन वाला है मेरा, भी दो मोड्स अनलॉक हो चुके हैं। बाकी के आप देख रहे होगे कि स्पोर्ट्स मोड और ट्रैक मोड वो जो कि लॉक्टेड है। अभी हम सर्विस जो हम बताए आपको फर्स्ट सर्विसिंग, उसके बाद जो हमारे वो अनलॉक होंगे। तो वो हम सर्विसिंग के बाद आपको थोड़ा आगे का भी दिखाते हैं कैसा क्या है कैसा क्या नहीं है। तो चलो अब हम आपको रेन मोड पे डाल के हम निकलने की तैयारी करते हैं। क्योंकि आज क्या है, आपको मैं पहले वीडियो में बता चुका था कि आज हमारे इधर बारिश गिरी थी। तो हम रेन मोड पे डाल के तो कैसा ट्रैक बहुत सही पकड़ता है गाड़ी में। ओके, आज कैसे कि बारिश गिरी थी ना बेंचो, तो अरे सॉरी। सो अभी देखिए आप थोड़ा आनंद लीजिए, मीन्स इंजॉय कीजिए, हमारे वीडियो में फील लीजिए। और गाइज आपको थोड़ा बताना था, ये स्पेशली हमने हमारे 500 होने के लिए वीडियो बनाए थे कि आप 500 हमारे कर दिए हो, इसके लिए थैंक यू सो मच गाइज। आगे भी बहुत बहुत सारे सब सरप्राइजिंग है ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा ये। whatever. Please, sir, I want to reach 1 million likes. So please, sarapakara. ब्रिक ब्रेकर फक। और बाकी तो सुहाना मौसम चल ही रहा है, देखते रहो आप। आजकल लौंडिया नजर ही नहीं आ रही रोड पे, क्या ही करे जो सर्विसिंग निकालने जा रहे हैं जैसे कि हमारी, यार क्या ही बताए आपको। ये देखिए हमारे इधर शायद समथिंग हम राइट जाएंगे। पिछले टाइम लेफ्ट से आए थे, अभी इस टाइम हम राइट से जाएंगे। हाँ चलो, अभी ट्रैफिक तो आज है ही नहीं, आज रास्ता बहुत खाली लगता है। आज हमारी लियो बाहर निकली है ना, तो कैसा मालूम है, एक बात बताता हूँ, हाथी को पालने के लिए भी हाथी जैसा ही रोड चाहिए रहता है। इधर ये देखो आज तो गर्दी बहुत है यार, मीट वीट चल रही है, तो इस हिसाब से समथिंग। चलो कोई नहीं, लाइफ में तो चढ़ उतार होता रहता है। आप चेक कीजिए थोड़ा, लुकिंग सो हार्ड। आज थोड़ा लगता है ट्रैफिक मिलेगी हमको। फक, ये कैसे चूते ऐसा निकला देखो राइडर, इसके गांड में ना बम्बू घुसड़ दूँ तो पता ना चले इसको। लवड़ू साला अभी गिर जाते तो हम लोग, तेरी माँ का लियो के गिर जाते तो हटो। समझ रहा है क्या, वो साला नल्ली गाड़ी लेके आ रहा है हम लोग के सामने, इज्जत है कि नहीं हम लोग की लियो की वो सड़ी है। देख लिए आप, देख ही रहे होगे कि बारिश के मौसम में देखो कैसा कैसा। आज समझो ऐसा लग रहा है कि बारिश का मौसम चल रहा है जबकि गर्मी का मौसम चालू है भोसड़ी का। क्या ही बताए, आज लगता है क्लाइमेट्स की वजह से सब शॉर्ट्स चल रहे हैं हमारे। ये ब्रेकर अभी कैसा, फॉरेन तो है नहीं कि इधर ब्रेकर नहीं रहेंगे, ये इंडिया है सर, तो इधर ब्रेकर तो रहना ही रहना है हर चीज़ में। अभी हमको जाने के लिए कम से कम, जाने के लिए तो हमको 10 ही मिनट लग जाए, पर ये जो रोड है जो हिसाब से बारिश है, तो हिसाब से हमको धीरे धीरे जाना पड़ रहा है। और हमको सर्विस वाले का भी फ़ोन आ चुका था, सर जी आप कहाँ हो, हम आपके लिए तैयारी में रुके पड़े हैं थोड़ा। तो हम बोले ठीक है, हम ला ही रहे हैं हमारे लियो को, तो थोड़ा फटफट देख लीजिए। तो बोलते हैं ठीक है चलेगा। ऊंची ऊंची रास्तों में, नहीं लंबे, सॉरी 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 गलत हो गया, गलत हो, लंबे लंबे रास्तों में ऊंची ऊंची सड़क, जो गाड़ी ना चला है उसकी मखा वो ऐसा नहीं है, कुछ अलग है। ये क्या बात करता है यार। बहुत हैवी रोड से यार, एकदम ऐसा टर्न वन मार रहे, ड्रिफ्टिंग विफ्टिंग लगा दो यार, झुका दो गाड़ी बेंच, गिर जाएगी तो झुका दो भूसड़ी का, झुका दो। ये तो थोड़ा संभाल के चला जाए थोड़ा। ये ब्रेकर का माथा भूसड़ा, ब्रेकर ही बीच बीच में आके हमारा पूरा घान कर रहा है। गाइस हमारे सब्सक्राइबर, हम क्या बोलते हैं, आपको कोई बंगलो वंगलो चाहिए तो आप मेरे से रिगार्डिंग कर सकते हो, मैं आपको एक एक बंगला दिला सकता हूँ। इधर हमारे इधर ऐसे मुफ्त पड़े रहते हैं, तो उसके लिए आपको हमारे अभी जो 500 ने आपने जो हम लोग को साथ दिया, वैसे आप 1K तक लेके जाओ, एक एक बंगला गिफ्ट कर देंगे। मजाक कर रहा हूँ बेंचो, पैसे नहीं इधर जेब में बेंचो, सर्विसिंग के तुम लोग को क्या ही बताओ बेंचो, बंगले देने की बात कर रहा हूँ मैं। हाँ था हमारे समथिंग इंस्टाग्राम पे भी हमारे हो गए, एक व्यूज़ आ गए 100K के ऊपर चले गए। आपका यही सब कुछ चाहिए था, थोड़ा वही चीज़ हमको अगर आप जस्ट इंस्टाग्राम पे दे देते तो। देखो लियो का, देखो स्टेशन आ गया खाने खाने का, यही है हमारे लियो का स्टेशन जो हम वीडियो में हरदम डालते हैं।
आपके लिए हम सपोर्ट देंगे, आप हमको सपोर्ट देना। लाइफ में यही तो चीज़ चाहिए और क्या, वरना तो फालतू के लोग तो बहुत ही बैठे जो ऑन द कमेंट कर रहे हैं। गाइस आप कुछ देख रहे हो कितनी गर्दी है आज, थोड़ा लुकआउट कर दो, बहुत गर्दी। बेंच बहुत बहुत मतलब बहुत लगता है झगड़ा हो गया है समथिंग। देखो देखो देखो, ओ ये एक्टिवा वाला बहुत ही उड़ रहा है लगता है, बेंचो गांड में उतरने पड़ेगी एक्टिवा उसकी। देखो सामने देखिए आप, कितना हम ट्रैफिक से गुजर के जा रहे हैं। सो अभी डायरेक्ट सर्विस में ही जाके हम दिखाएंगे अभी कैसा गर्दी है। तो सो अभी हम पहुंचने वाले हैं सर्विस सेंटर। ये ट्रैफिक पुलिस दल आज वैसे ही खड़े हैं, इस रिक्शे वाले लोग को पकड़ रहे हैं। एक सेकेंड चाची हॉर्न ले। अभी हमारी गाड़ी जॉब कार्ड के लिए आई है। ये हर्षद है, हर्षद सर, और बाजू में टेक्नीशियन खड़े हैं। सो अभी जैसे कि गाड़ी हमारी अभी वॉश हो रही है, देख सकते हो आप, भाई वॉश कर रहे हैं। तो अभी हमारे गाड़ी का सर्विसिंग चालू हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो। पवन सर कर रहे हैं, उनसे हम बाद में बात करेंगे, वो लास्ट में वो आपको इंट्रो दे देंगे, अभी वो बिजी है फिलहाल। यहाँ पे अभी हमारा ऑयल फिल्टर चेंज हो रहा है। ऑयल फिल्टर चेंज करने के लिए जाली निकालना पड़ता है। जैसे कि आप अभी देख सकते हो, ये हमारा ऑयल फिल्टर है। ये क्या कर रहे हैं सर हम ये पुश क्लिप है, ये निकालने पड़ते हैं। अच्छा और ये नीचे का बेली खोलने के लिए, क्योंकि ऑयल का नट वो साइड है ना। सर अभी बेली खोल रहे हैं। ये अभी नीचे कवर निकाले, बाहर कवर निकल गया है। ये कवर यहाँ रख दिया हम लोगों ने, अभी ऑयल निकालेंगे। ऑयल का नट है, अभी यहाँ से ऑयल गिरेगा गाड़ी का पूरा बाहर। चल रहा है अभी, बेसिकली आप देख ही रहे हो वीडियो पे। ये ऑयल फिल्टर है गाड़ी का, सर्विस में बदली करना पड़ता है। ऐसा खोलना पड़ता है। देख सकते हो आप, ये RR 3 टन का ऑयल फिल्टर है, जो हर सर्विस में रिप्लेस करना पड़ता है। अभी चेन सेटिंग होने जा रहा है, चेन सेटिंग होने जा रही है। चेन लूज है वो टाइट होगा, यहाँ से चेन सेटिंग करते हैं। ये चेन सेटिंग दोनों वाली इसका सेटिंग सेम रखना पड़ता है। क्लीनर है, क्या है सर ये चेन क्लीनर है, ओके तो चेन साफ होता है इससे। अच्छा। ये आप लोग का चेन साफ करेंगे। और ये आप देख सकते हो, ये है चेन क्लीनर TVS की तरफ से। ये अपन ऑयल फिल्टर लगाने जा रहे हैं RR 3 टन में। ये ऑयल फिल्टर है, इसके अंदर ऑयल डाला जाता है और ये ओरिंग को ऑयल लगाया जाता है। अच्छा क्योंकि नेक्स्ट टाइम खोले तो आराम से खोल जाए। अगर ऑयल नहीं लगाएगा तो क्या होगा, ओरिंग वो अंदर चिपक जाएगा। और ये इसकी जो जगह है यहाँ से साफ़ की जाती है ऑरिंग लगाते समय, कि कचरा डस्ट ना हो। ओके सर, ठीक है, और ये इसका ऑयल फिल्टर लग गया, लग गया। ठीक है। ऐसा होता है वो टाइट करता है। अभी यहाँ से अपन गाड़ी में ऑयल डालने के लिए जा रहे हैं। ये ऑयल कुकी है, जिससे गाड़ी के अंदर न्यू ऑयल इंस्टॉल होगा। ये RR 3 टन का ऑयल है, 1750 रुपये MRP, 1.7 लीटर। और ये इसका ऑयल है 15W50। ये फ्रंट डिस्क पैड है। कस्टमर का कंप्लेंट था कि ब्रेक नॉइज़ कर रहा है, तो ब्रेक आवाज़ कर रहा था ना, तो ब्रेक आवाज़ के लिए अपने डिस्क पैड निकाला हुआ है। वो चलाते समय आ रहा था आवाज। हाँ, वही उसके लिए ही ये निकाला हुआ है। बराबर, अच्छा वो इसके लिए था क्या? हाँ। ओके ओके सर, ओके। तो पैड का आवाज़ करता है ना, पैड में अच्छा मट्टी वट्टी सब बैठ जाता है। ये पैड होता है? हाँ, डिस्क अच्छा पैड, ओके सर। RR का डिस्क। अच्छा ये क्या है सर? ये ब्रेक क्लीनर है, अच्छा हाई पावर ब्रेक क्लीनर। ओ अच्छा, ये अपाची का है, RR 3 टन का? पैड के लिए, पैड का अगर आवाज़ आता है तो ओके पैड सर। पे मारने के लिए। ठीक है, इससे पैड का पूरा क्लीन होता है और आवाज़ नहीं आती। आवाज़ नहीं आती। ओके, बोलो। ये रियर ब्रेक है।
ब्रेक नॉइस कर रहा था ना, तो रियर ब्रेक खोल रहे हैं। इसका पुलर है, ये इसका पुलर है ब्रेक का, ब्रेक पैड निकालने के लिए। इससे पैड निकलता है और इससे टाइट होता है। ये पैड निकल रहा है बाहर इसका, यहाँ से पिन निकलता है और ये डिस्क पैड इसका आ गया है। ये पैड है, थोड़ा रफ हो गया है, साफ़ करते हैं इसको। कस्टमर बोर्ड तक रियर ब्रेक में नॉइज़ आ रहा है, इसके लिए पैड साफ़ हो रहा है। इससे साफ़ होकर क्या, अगर तुम्हारा ब्रेक का आवाज़ बंद हो जाएगा और एक स्प्रे मार देंगे। ओके सर हम क्या कर रहे हैं? अभी गाड़ी को स्कैन करेंगे और तुम्हारा जो मोड है वो ओपन करेंगे। ये चीज़ वही है क्या, स्कैनर? वही वही हमारा BSS गाड़ी आ गया है। इस पर भी आपका गाड़ी स्कैन हो रहा है, खुलेगा सब। मोड तुम्हारे जो बंद है मीटर के वो सब खुल जाएंगे अभी, मीटर में दिखा है। अच्छा, ये हमारे जो मोड्स है, जो स्टार्टिंग में ये वाले जो मोड्स है, स्पोर्ट्स मोड्स समथिंग लाइट, स्पोर्ट्स मोड और ट्रैक मोड वो ऑन हो जाएंगे ना, अनलॉक हो जाएंगे। तो आपके बंद है ना, हाँ बराबर। अभी आपके दो ही मोड ओपन है, ओके सर। कोड और ट्रैक, बस यही है ना, ऐसे खुल नहीं रहा। अभी आएगा, तो इसके लिए कोडिंग की जा रही है। कोडिंग की जा रही है, अभी वो सबके सब खुल जाएंगे। अच्छा अच्छा। 5,000 किलोमीटर हो गया, ये यूनिट हो गया। सर्विस डेट सर्विस डेट डाल दिया है। अभी आपका डिसिप्लिन रनिंग मोड, ओके डिसिप्लिन डिसिप्लिन रनिंग मोड मोड, ओके किया। क्या 01, ओके सबमिट, लिया, सबमिट ओके सक्सेस आया। और आया। ये आपका BTC में कुछ नहीं है, ओके है। ओके एक्टिव में कुछ नहीं, क्लियर है, ओके। और ऑटो स्टार्ट गाड़ी, ऑटो ओके। ऑटो स्टार्ट ओके ऑटो स्टार्ट। गाड़ी चालू होगी अभी इससे, अरे गाड़ी चालू हो गई, सही है ये तो। ओके। ये आपके सब मोड ओपन हो गए हैं। ये अब तुम्हारा हर्बल मोड है, ये रेन मोड है, ये तुम्हारा स्पोर्ट मोड है और ये ट्रैक मोड है, ओके। अभी मोड ओपन हो गए। थैंक यू पवन सर, बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि अब हम गाड़ी चला रहे हैं, पीछे से भी ब्रेक में से चेन से भी आ रहे थे कट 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 वाला। तो अभी पवन सर ने हमको थोड़ा लीवो को अच्छे से सर्विसिंग दी है, तो आप अभी रिज़ल्ट तो देख ही रहे हो अच्छे से। और हमारे जो मोड्स थे अभी हम ट्रैक मोड पे ऑन कर दिए गाड़ी को, और बहुत ही अच्छा फील हो रहा है हमको। थैंक यू पवन सर, जो इनके वजह से हमारी गाड़ी थोड़ी अच्छी मोड पे चल रही है। और गाड़ी का भी आप देख सकते हो एकदम स्मूथली चल रहे, रफ एंड टफ, समझ सकते हो आप, किचकी जैसा तो और लग रहा था चलाने में। अभी कैसा, अभी जो हम चला रहे गाड़ी एकदम स्मूथली, एकदम एकदम आराम से मक्खन जैसा चल रहा है। सो थैंक यू वंस अगेन पवन सर। सो अब आप इंजॉय कीजिए सर्विसिंग के बाद का एक ट्रिप। ये टेक्नीशियन है पवन सर, जिन्होंने गाड़ी को सर्विस किया है एकदम सही से। थैंक यू पवन सर वंस अगेन। सो इसका इन्वॉइस का आज का बिल था हमारा कुछ 2,870 रुपये। उसमें हमने करे इंजन ऑयल चेंज किया था, जो फर्स्ट सर्विस में कॉमन होता है, और हमने हमारा ब्रेक लीवर भी मीन्स क्लच लीवर भी टूट गया था। सो वो भी हमने करे रिपेयरिंग अपना चेंज करवा लिया है। सो आपको वीडियो देख के हमारी वीडियो देख के आपको दैट इन्जॉय हुआ रहेगा। वॉइस के लिए सॉरी, बट क्या हमारा फर्स्ट वॉइस था तो जस्ट हमको कुछ आइडिया भी नहीं था, बस हमने बना लिया।
तो सो हम नेक्स्ट टाइम थोड़ा इस पर फोकस देंगे। सो थैंक यू, और सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, बेल आइकॉन भी दबा दीजिए और भर भर के लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए।